लोमड़ी भूखी है और चारों तरफ खाने की तलाश में घूम रही है। वाह, ये अंगूर कितने रसीले लग रहे हैं, चलो खा लेती हूँ। लोमड़ी खुश होकर बोली। उफ, ये अंगूर तो बहुत ऊंचे हैं, कितनी बार कोशिश करूं। लोमड़ी थकी हुई आवाज़ में कहती है। वैसे भी ये अंगूर तो नमकीन लगते हैं, मुझे तो मीठा ही पसंद है। लोमड़ी कंधे उचकाकर कहती है। हाँ हाँ, किसी ने कहा था जंगल में मज़ा नहीं है। बंदर हंसते हुए कहता है। कहानी से सीख, कभी कभी बहाने हमारी हार को ढक नहीं सकते।